क्या हाल चाल भाई लोगों। वो पूछ ये रहा था मैं आज, ये रेड लेवल का ये कंचा इतनी आवाज़ क्यों करता है। और ये देखो आ रही है ना आवाज़। और इसका कंचा बड़ा भी है और बोतलों के हिसाब से। और एक चीज़ और नोटिस की है मैंने इसमें, इसकी बोतल का भी ना आवाज़ ये अगर बजाएंगे अलग आती है। क्यों है ऐसा, है कुछ आइडिया? मुझे तो समझ नहीं आया। पैक बनाता हूँ, पैक पीने के बाद शायद कुछ समझ आ जाए। रेड लेवल है, चाय की तरह पीनी होती है। चाय छोड़ दी है ना, तो इसलिए रेड लेवल है।